नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मुक्ता वाला, सीनियर होम्योपैथिक कंसल्टेंट, रजिस्टर्ड विद सेंट्रल काउंसिल फॉर होम्योपैथी एंड जारी होम्योपैथिक बोर्ड। आपका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में। एलर्जिक राइनाइटिस क्या होती है, इसके कारण क्या हो सकते हैं, इसके लक्षण क्या होंगे और इसकी होम्योपैथिक मेडिसिन क्या होगी। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि समय समय पे जो मैं वीडियो डालूँ आपको उसकी जानकारी मिल सके। तो चलिए बात करते हैं एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में। एलर्जिक राइनाइटिस, जिसे हे फीवर भी कहते हैं, एलर्जिक राइनाइटिस क्या होता है कि हमारी जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है नोज़ की, वो उसमें अगर किसी एलर्जन का एक्सपोजर होता है तो हमारी बॉडी कुछ एलर्जिक रिएक्शन प्रोवाइड करती है, जिसे हम एलर्जिक राइनाइटिस के केस में देख सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि इसके एलर्जिक राइनाइटिस के आखिर कारण क्या होते हैं। तो कारण में सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों, हेरिडिटरी हो सकता है या आनुवांशिक हो सकता है कि अगर आपके फादर साइड से या मदर साइड से किसी को एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम है, एलर्जी की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, या स्किन में एलर्जी, आप समझ लीजिए कि अगर एक्जिमा की प्रॉब्लम है तो आपके एलर्जिक राइनाइटिस का ये कारण हो सकता है। दूसरी अगर हम बात करें तो इम्यून सिस्टम, हमारा जो इम्यून सिस्टम अगर बहुत ज़्यादा रिएक्टिव हो जाता है किसी एलर्जन के अगेंस्ट में, तो भी एलर्जिक राइनाइटिस की दिक्कत हो सकती है। अब हम आते हैं सिम्टम्स के बारे में, लक्षण के बारे में कि एलर्जिक राइनाइटिस में क्या क्या सिम्टम्स होते हैं। सिम्टम्स को बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि सिम्टम्स आते क्यों हैं हमारी बॉडी में। तो इसको बताने से पहले मैं ये थोड़ा इम्यून सिस्टम से रिलेटेड मैं ब्रीफ करना चाहूँगी कि हमारा जो इम्यून सिस्टम होता है, हमारी बॉडी में एक बॉडीगार्ड का काम करता है, जिसका काम होता है कि फॉरेन पार्टिकल को समझ के, उसको पहचान के, बॉडी में कुछ चेंजेस करते हुए फॉरेन पार्टिकल को मार के निकालना, किल करके निकालना, या उसको इनएक्टिव कर देना। मगर अगर आप ये समझ लीजिए कि अगर हमारा इम्यून सिस्टम हार्मलेस चीज़ों के लिए भी, जो नॉन रिएक्टिव चीज़ें, नॉन इन्फेक्शियस चीज़ें हैं, नॉन इन्फेक्शियस चीज़ों के अगेंस्ट में भी अपना रिएक्शन प्रोवाइड करने लगे, हमारे इम्यून सिस्टम को जो हम हार्मलेस चीज़ें हैं या एलर्जन है, वो उनको अगर ये लगे कि ये फॉरेन पार्टिकल है और उनको फॉरेन पार्टिकल की तरह ट्रीट करने लगे, तो क्या होगा? तो हमारी बॉडी में उसी तरीके से सिम्टम्स आएंगे जो जब किसी फॉरेन पार्टिकल के एंट्रेंस के टाइम पे आते हैं। तो हमारा इम्यून सिस्टम इतना रिएक्टिव हो जाता है, उसको समझ नहीं आता कि जो एलर्जेंस हैं हार्मलेस हैं, और इसके अगेंस्ट में जो है वो सिम्टम्स प्रोवाइड करता है। जब एलर्जन का एंट्रेंस होता है हमारी बॉडी में, तो हमारा इम्यून सिस्टम मास्ट सेल्स, जो कि एक तरीके से आप एलर्जी के लिए जो डिफेंसिव मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है, मास्ट सेल्स को सिग्नल देता है कि आप कुछ चेंजेस प्रोड्यूस करिए। तो मास्ट सेल्स एक्टिव होके केमिकल रिलीज करता है, जैसे हिस्टामिन कहते हैं। इस हिस्टामिन का एक्शन हमारे नेजल म्यूकोसा पे होता है, जो हमारी नोज़ की लेयर होती है म्यूकस मेम्ब्रेन की, वहाँ पे ये चेंजेस प्रोवाइड करता है, जिस इन्फ्लेमेटरी चेंजेस होते हैं। इन्फ्लेमेटरी चेंजेस में क्या होता है कि जो हमारी म्यूकस मेम्ब्रेन होती है नोज़ की या रेस्पिरेटरी ट्रैक की, उसमें सूजन आ जाती है, डिस्चार्ज शुरू हो जाता है, रेडनेस आना शुरू होता है। तो जिसकी वजह से आप ये देख सकते हैं रनिंग नोज़ होना, नोज़ ब्लॉक होना, पोस्ट नेज़ल ड्रिप, मतलब लेटते टाइम आपको लगेगा कि गले में कुछ नोज़ से डिस्चार्ज हो रहा है, जिसके अगेंस्ट में आप उसको रिफ्लेक्स के थ्रू, मतलब खांसी के थ्रू उसको निकालने की कोशिश करेंगे। बोलते टाइम सांस की प्रॉब्लम होता है, बट ये जो सांस की प्रॉब्लम होती है ये नेज़ल कंजेशन की वजह से होगा। नीचे चेस्ट में या फेफड़ों की में किसी दिक्कत की वजह से आपको इस पर्टिकुलरली एलर्जिक राइनाइटिस के केस में सांस लेने की दिक्कत नहीं होगी, बट नेज़ल कंजेशन की वजह से होगा। इसके साथ साथ दोस्तों आपको दूसरे सिम्टम्स भी देखने को मिल सकते हैं। आपको हेडेक के सिम्टम्स आप महसूस कर सकते हैं, आपको बहुत ज़्यादा लिथार्जीनेस, वीकनेस, इस टाइप के सिम्टम्स आपको फील हो सकते हैं। तो ये हुई सिम्टम्स की बात। अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। होम्योपैथिक मेडिसिन बताने से पहले मैं आपको दोस्तों ये ज़रूर बताना चाहूँ कि सिर्फ एलर्जिक राइनाइटिस की होम्योपैथी में कम से कम 150 से 200 दवाइयाँ हैं। जो मैं मेडिसिन आपको बताने वाली हूँ वो
एलर्जिक राइनाइटिस के मैक्सिमम सिम्टम्स को कवर करेगी और आपको इससे डेफिनेटली आराम मिलेगा। मैं आपको जो मेडिसिन बताने जा रही हूँ उसका नाम है एलियम-सिपा 30। एलियम-सिपा 30 को आप गोली फॉर्म में बनवा लीजिए। 5 गोली सुबह खाली पेट, 5 गोलियाँ रात को खाना खाने के आधे घंटे के बाद आप लीजिए। और इसके साथ ही साथ आप अपने होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करिए, होम्योपैथिक डॉक्टर से डिस्कस ज़रूर करिए, क्योंकि इसकी जो डोजिंग है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होती है। तो एलर्जिक राइनाइटिस के लिए आप एलियम-सिपा ले सकते हैं, अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं डोजिंग के लिए, और डेफिनेटली आपको लेने के बाद आराम मिलेगा। और आपकी ना केवल अब करंट कंडीशन में अगर एलर्जी की प्रॉब्लम, एलर्जी राइनाइटिस की प्रॉब्लम चल रही है वो सॉल्व होगी, बल्कि आने वाले टाइम पे भी आपकी जो इम्यूनिटी है इसके अगेंस्ट में डेवलप होगी और इसकी जो रिकरेंसी है धीरे धीरे करके कम हो जाएगी। तो इसके साथ ही दोस्तों खुश रहिए, हैप्पी रहिए। आप अगर आपको ये मेरा चैनल पसंद आया तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और कमेंट करिए। मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।